ये दूसरी दुनिया से आए हुए। ना सिर्फ तुमने डंजन में स्वादिष्ट आइसक्रीम खाई, वो भी हमें बिना ऑफर किए, बल्कि एक टेनेंट भी रख लिया। केक और मिठाइयाँ। यकीन नहीं होता मुझे इतना इंतजार करवा रहे हो। मैं इस बात को भूलने नहीं वाली। वैसे देखकर तो लगता है वो जो टेनेंट है वो बेचने वाली आइटम्स को सिर्फ बढ़ा ही नहीं रहा, बल्कि इस बार पहले से ज्यादा महंगी है। सुना है कि वो उसकी दुनिया की बहुत ही मशहूर दुकान से है। क्या इसका मतलब ये नहीं कि उसकी दुनिया में मशहूर ब्रूरीज भी होंगी? मुझे तो यही लगता है कि मुझे उसकी दुनिया में थोड़ी और अच्छे से रिसर्च करनी चाहिए।